नवे ब्लॉग रखा स्टार्ट 9:30 हो रहे हैं। सारे पड़े हैं बीमार, एक कोई भी नहीं बचा था। मैं नीचे के ताप चढ़ा है बुंडे क्या करा है और स्कूल में क्या तक गई की हो रहा बताया तो दे वंशिका हो रही है बीमार, स्कूल में आज गई तो नहीं। कल 5:30 की सोई हुई, कै बजे उठी है? 8 बजे उठी है। अरे भी खिलौना का टब धर के बैठ गई। बड़ा सही अदरक कस कर है और शायद में लिया दे देना, खांसी खुली मैं पूरा आराम होगा, गला भी साफ हो जाएगा। लेंगे सारे जने की कंगली चाट लेंगे। आज तो फिर भी घाम सी कली कट रही है। हो गया है तैयार, मैं पूरा आराम करा 3 बारी लेने साथ दिया दे बढ़िया भी सारे बुखार ने तो मैं तोड़ दिए। इतना तकड़े सिर पाटा है, मैं टांग टूंग दुखेगा मैं ब्लॉग का करा रहा है। बाय शेयर सब्सक्राइब करेंगे। बाय बाय।